नमस्कार दोस्तों, दिखाते हैं दोस्तों आपको स्टॉक मार्केट की पावर। दोस्तों अपने को 1441 रुपये का फ़ायदा हुआ है और दोस्तों बहुत ही बढ़िया है। इससे क्या है दोस्तों, हम तो काम कर ही रहे हैं, साथ में हमारा पैसा भी दोस्तों कितना बढ़िया काम कर रहा है, मतलब कितना अच्छा रिटर्न बना के दिया है। दोस्तों ये तो बहुत अच्छी बात है, मतलब एक दिन में देखो 232 रुपये का दोस्तों को फ़ायदा हो गया है। ये है दोस्तों स्टॉक पावर। इसको दोस्तों करना चाहिए अपने हर